हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो आज का वीडियो होने वाला है बेनेली 600 के ऊपर। बहुत पुराना बाइक है, बहुत लोग जानते होंगे, लेकिन साउंड में बेनेली का कोई मुकाबला नहीं हो सकता। एक बात कहूँ तो साउंड में कोई नहीं है। बेनेली वैसे जाना जाता है साउंड के लिए। तो अभी पहले आप लोगों को मैं इसका साउंड सुना देता हूँ, उसके बाद थोड़ा सा टेस्ट राइड लेते हुए भी देखते हैं और स्पेसिफिकेशन कुछ बोल देता हूँ जाते जाते ही। पहले आप लोगों को साउंड सुना देता हूँ। लगा हुआ है, वैसे ये टेम्पोररी एग्जॉस्ट है, इसको चेंज करने वाले हैं भैया। वैसे साउंड के लिए जस्ट लगाया है, जब ओरिजिनल वाला एग्जॉस्ट लगेगा तो साउंड बहुत ज़्यादा हाई आने वाला है। और टायर का लेंथ देख सकते हो गाइस, क्या लुक आता है इधर से। तो थोड़ा सा रेप देख के भी देखते हैं। तो गाइस साउंड में तो क्या बताऊँ, क्या मज़ेदार साउंड आ रहा है। तो अब इसको चलाते हैं और आप लोगों को बताते हैं आगे चल के। क्या लुक आ रहा है टैंक का भाई साहब। टैंक का लुक देख सकते हो गाइस, मतलब देखने में छोटा लगता है वैसे तो, लेकिन सामने से देख रहा हूँ बहुत ही बड़ा वाला लग रहा है अभी। तो गाइस चलाते हैं, देखते हैं गाइस, अभी चलते हैं और चलाते हैं इसको। पहली बार मैं चला रहा हूँ 80 के ऊपर BHP है इसका, मतलब 80 के ऊपर BHP वाला बाइक मैं फर्स्ट टाइम चला रहा हूँ। क्या पावर क्या है भाई साहब, क्या खींचता है बाइक। वैसे मैं खींच नहीं रहा, डर लग रहा है मेरे को। पहली बार इतना बड़ा बाइक चला रहा हूँ, इनलाइन 4, मतलब बहुत ही ज़्यादा पावर है इसमें। और वेट भी 230 kg है, मतलब बहुत ही भारी है, मेरे बाइक का द्विगुण होगा शायद। बहुत ही ज़्यादा वेट है, इसलिए डर डर के चला रहे हैं थोड़ी थोड़ी। वैसे इसका स्पेसिफिकेशन क्या बताना, 80 के ऊपर BHP है, 50 के ऊपर टॉर्क है और वेट है 230 kg। मतलब सोच सकते हो बहुत ही बढ़िया आया। क्या ही फील आ रहा है भाई साहब, पहली बार चला रहे हैं हम। मेनली बेनेली जाना जाता है इसके साउंड के। ब्रेकिंग भी बहुत ही बढ़िया है, डबल डिस्क वाला बाइक पहली बार चला रहे हैं और ब्रेकिंग तो मस्त है। और क्या बताना गाइस, आप लोग बस साउंड के मज़े लीजिए। मैं एक बार भगाता हूँ थोड़ी देर के लिए।
मेरा तो मन कर रहा है मैं चलाते ही जाऊं भाई साहब, लेकिन टाइम नहीं है। वैसे थोड़ी देर बाद निकलने वाले हैं हम लोग, थोड़ा और वीडियो थोड़ा सा के लिए। पटाखे मार रहा है बाइक पीछे से। एकदम शांति आ गया भाई साहब। ओ कतई जहर वाला फील आ रहा है, क्या बताएं। तो गाइस चला के मतलब क्या बताऊं, मैं थोड़ी देर के लिए शौक में हूँ। अभी फ़िलहाल मुझे चलने में दिक्कत हो रहा है। भाई साहब लोग कैसे चला लेते हैं सुपर बाइक, क्या बढ़िया वाला फील आ रहा है। ओ भाई साहब क्या बताऊं, धुआं उड़ रहा है पीछे से। गाइस ये देखो धुआं निकल रहा है पीछे से, क्या साउंड आ रहा है भाई साहब, क्या ही फील आता है। ओह गाइस ओह भाई साहब क्या बढ़िया वाला फील है। वैसे आगे मौका मिला तो और भी चलाएंगे और भी वीडियो बनाएंगे, मतलब पावर में कोई बात नहीं हो सकता फ़िलहाल। और मतलब मेरा दिल धड़क धक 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 कर रहा है। तो इस वीडियो तक यही था कि अगर साउंड पसंद आया और वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करके आना। तो गाइस मिलते हैं किसी और ब्लॉग में, तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय।